नमस्कार मु आपणक आरजेडी बंधु जोग हेउछि गोटे भल अभ्यास जहाँकि आम पाई बहुत दरकारी। आज व्यस्तबहुल जीवन रे अनेक लोक शारीरिक और मानसिक चाप सह संघर्ष करुछंती। आजिकाली आम समस्तक जीवन शैली और खाद्यपेय ठीक नथिबारु आमे गुड़ाए रोगर सम्मुखीन हेउछे। तेणु आम सुस्थ शरीर पाई जोग लाभदायक। यह आम देह मन आत्मा को सुस्थ और उत्फुल्लित रखि थाए। मन बल सह रोग प्रतिरोधक क्षमता को मध्य बढ़ाई थाए। तेणु बंधु मु आपणंकु कहि रखे जे आपण प्रतिदिन जोग प्राणायाम करी सुस्थ रुहंतु एवं ता सहित एही भिडियोटी को निज आत्मीय स्वजन बंधु बांधव सांगसाथी मानक सह शेयर करी तांको कुहंतु जे नियमित भावे जोग करी निज स्वास्थ्य को निजे सुरक्षित रखिबे। जोग करंतु, सुस्थ जीवन बंचंतु। धन्यवाद।